अस्सलाम वालेकुम। आज हम जिस गैजेट का रिव्यू करने जा रहे हैं उसका नाम है KVM स्विच। ये 4 पोर्ट KVM स्विच है जिससे आप 4 PC एक टाइम में सिंगल LED के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। तो ये एक अच्छी डिवाइस है और इसमें सिंगल स्विच है जिससे आप टॉगल कर सकते हैं मुख्तलिफ पीसीज को। इसका डिस्प्ले एक ही LED पे आएगा और इसकी कॉन्फ़िगरेशन ऐसी है, ये देखें।